एक्टिविटी है। आज हम क्रिया करेंगे मेरा परिवार। मेरा परिवार। मेरा परिवार। मेरा परिवार। ये देखो, ये एक लड़की का नाम है गीतू। क्या नाम है? आज हम उसके परिवार के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? गीतू के परिवार के बारे में। आप सभी आपके घर में रहते हो ना? आपके घर में मम्मी भी रहती है, पापा भी रहते हैं, दादी भी रहती है। हाँ जी मैम। दादा किसके घर में रहते हैं? ओके ओके। दादी, दादा, मम्मी, पापा और आप और आपके भाई बहन, ये सभी मिलकर क्या बनाते हैं? परिवार। क्या बनाते हैं? परिवार। आज हम गीतू के परिवार के बारे में पढ़ेंगे। ये कौन है? बोलो गीतू। गीतू। ये गीतू के कौन है? दादा। दादाजी। दादाजी। ये गीतू की कौन है? दादी माँ। दादी माँ। ये गीतू की मम्मी। मदर। मदर। गीतू के पापा। फादर। फादर। ये गीतू की बहन है, उसकी सिस्टर है। गीतू की बहन। बहन। ये गीतू के भैया। भैया। आज मैं आपसे पूछूंगी, हनी सिंह, आपके घर में कौन रहता है? बोलो मम्मी, पापा, भैया और मैं। कितने लोग हो आपके घर में? 1 2 3 4। 4 लोग हो गए आपके घर में। कितने मेंबर हैं? 4। कितने मेंबर हैं? 4। ओके। अब तुम बताओ जशमीत, आपके घर में दादी भी है? बोलो हाँ जी मैम। बोलो दादी। दादू हैं? ओके, दादू नहीं है। मम्मी, पापा, आप और आपके घर में कौन है? दीदी के भैया? दीदी। तो आपके घर में कितने लोग हो गए? 5। ओके, ध्यान से सुनो। अब देखो, गीतू के घर में दादा भी है, दादी भी, मम्मी भी, पापा भी और गीतू की बहन और भैया। ये कौन सी फैमिली है? जॉइंट फैमिली। जॉइंट फैमिली, बड़ा परिवार। जिस परिवार में मम्मी, पापा, दादा, दादी, भैया, बहन, ये सभी लोग रहते हैं, उसको क्या कहते हैं? जॉइंट फैमिली, बड़ा परिवार। जिस परिवार में मम्मी, पापा, भैया और बहन ये लोग रहते हैं, वो क्या होते हैं? छोटा परिवार। छोटा परिवार। ये देखो, हमने अपना पूरा चार्ट पढ़ा, ये उसकी पूरी फैमिली है। ये देखो, गीतू के दादा, दादी, मम्मी, पापा, गीतू, गीतू के भैया, गीतू की दीदी। पढ़ लिया? अब हम एक चार्ट पर गीतू की फैमिली बनाएंगे। क्या बनाएंगे? फैमिली। ये देखो, हमने प्लेन पेपर लिया। क्या लिया? ये प्लेन पेपर। क्या लिया है? प्लेन पेपर। इस पर बनाएंगे हम फूल। क्या बनाएंगे? फूल बनाएंगे। ये देखो मैम कैसे बना रहे हैं, ध्यान से देखो। जहाँ हम गीतू को लगाएंगे, गीतू के पापा, गीतू की मम्मी। लिख लिया? हनी सिंह, ध्यान से बैठो बेटे। लिखेंगे, बोलो मेरा परिवार। मेरा परिवार। ये देखो, इसमें यहाँ पर ये कौन है? बोलो गित्तू की मम्मी। गित्तू की मम्मी। ये हम यहाँ पेस्ट करेंगे।
ये कौन है? गित्तू की दीदी। ये कौन है? गित्तू के पापा। ये कौन है? गित्तू के भैया। ये देखो ऐसे हम यहाँ पेस्ट कर देंगे।